जय श्री राम। आप सभी भक्तों को सबसे पहले तो आप हमारे YouTube चैनल बाला श्री बालाजी धाम खरकोदा को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और इस जानकारी को अधिक से अधिक साझा करें। आपने देखा होगा कुछ लोगों के घरों में खून के छिट्टे आना, मांस के टुकड़े आना, किसी को आवाज आना, और ये आवाज लगभग आएगी या तो दोपहर के समय या रात्रि को 12 बजे के बाद। और उस व्यक्ति के नाम से 3 आवाज आएंगी। मान लीजिए आपका नाम प्रवीण है, संदीप है, टिंकू है, पिंकू है, तो आपके नाम से मान लीजिए आपका नाम टिंकू है तो आपके नाम से टिंकू टिंकू टिंकू, इस प्रकार से 3 आवाज आएंगी। जब आप इन 3 आवाजों पे आप रिप्लाई करेंगे, अर्थात आप दोबारा आप बोलेंगे हाँ जी कौन, हाँ जी कौन, हाँ जी कौन, तो आपकी जान खतरे में आ जाएगी। आपकी जान खतरे में आ सकती है, क्योंकि ये तंत्र के द्वारा, मसाणिक क्रियाओं के द्वारा हो सकता है। कोई पिशाच, कोई डाकनी, कोई शाकनी, कोई डायन, कोई भूत प्रेत, कोई बेताल, कोई खबीस, कोई कच्चा कलवा, कोई मारण प्रक्रिया, कोई भूत प्रेत आपके ऊपर भेजा हो। तो जब भी आपको कभी आवाज आए तो इन आवाजों पे आप जवाब ना दें। कोई गेट खड़काए रात के समय तो ऐसे एकदम कभी गेट ना खोलें। अगर आपका गेट बार बार खड़क रहा है, खिड़कियां खड़क रही हैं, आप बोल रहे हैं कि कौन है कौन, और कोई बोल नहीं रहा और बार बार खिड़की खड़कती है, तो कभी ना बोले। कभी गेट खोल के ना देखें, खिड़की खोल के ना देखें। कभी आवाज आए तो उस आवाज कर दोबारा आपके नाम से आवाज आए तो उस आवाज पर आप रिप्लाई ना करें, अर्थात आप उसका उत्तर ना दें, उसका जवाब ना दें। और तीसरा, अगर आपके घर में खून के छींटे आते हैं, मांस के टुकड़े आते हैं, तो वो क्या कारण है? जब किसी व्यक्ति को घर में कोई भूत प्रेत किया जाता है तो प्रेत का जो भोजन होता है या पिशाचिक आत्माओं का जो भोजन होता है वो होता है खून। बकरे का खून, मुर्गे का खून, सूअर का खून, इनकी हड्डियां और इनके खून का जो छिट्टा होता है किसी व्यक्ति के द्वारा जो किसी के घर फेंका जाता है तो वो अभिमंत्रित होता है। और वो इसलिए फेंका जाता है कि जो भी भूत प्रेत आपके घर में भेज रहे हैं वो छिट्टे जिस घर में जिस स्थान पर फेंके जाएंगे वो प्रेत उस स्थान पर ऑटोमेटिक उस स्थान पर पहुंच जाएगा। क्योंकि भूत प्रेत का भोजन ये है, वो जो अभिमंत्रित जो खून है वो आपके घर में जब छिटा जाएगा तो आपके घर पर वो भूत प्रेत तो आएगा ही, साथ ही अन्य जो आपके आस पड़ोस में कोई भूत प्रेत होंगे, आपके गली मोहल्ले में कोई मरा हुआ होगा, कोई प्रेत होगा, कोई भटक रहा होगा, तो वो भी आपके घर में प्रवेश कर जाएगा उस प्रेत के साथ। जब भी आपके घर में कभी खून के छिट्टे आए या मांस के टुकड़े आए या कोई कलेजी फेंक जाए बकरे की, या कुछ भी ऐसी तामसिक पदार्थ फेंक जाए, तो आप क्या करें, उसे उठाएं। खून के छींटे आए तो उस स्थान को धो दें और बाद में गंगा जल का छींटा दें। और मांस का टुकड़ा वगैरह कुछ आए तो उसे कहीं दूर फेंक दें घर से, और उसके बाद घर में गंगा जल का छींटा दें और उस स्थान को गंगा जल से मिले जल से, गंगा जल मिश्रित जल के द्वारा धो दें। और लगातार 41 दिन तक अपने घर में सुबह शाम गंगा जल का छींटा दें और माँ गंगा से प्रार्थना करें, माँ गंगा आप हमारे घर में वास करें और कोई भी तामसिक प्रक्रिया, कोई भूत प्रेत, डाकनी, शाकनी, कोई डायन, कोई चुड़ैल, कोई खबीस, कोई बेताल, कोई हमजाद, कोई छाया पुरुष, किसी प्रकार की भी कोई कच्चा कलवा, कोई मसाण मसाणी हमारे घर में ना आए। माँ गंगा आप हमारी रक्षा करेंगे। जिस स्थान पर, जिस घर में माँ गंगा के नाम से 41 दिन लगातार गंगा जल का छींटा दिया जाता है, माँ गंगा का, गंगा जी का ध्यान करके, उस स्थान पर, उस घर में भी भूत प्रेत तामसिक क्रियाएं नहीं रहती, वो शक्तियां समाप्त हो जाती हैं। तो जब भी आपके घर में कभी खून के छींटे आए, कोई मांस का टुकड़ा आए, कोई आवाज आए, कोई खिड़की दरवाजे खड़के रात के समय, दोपहर के समय और आप देख रहे हैं कोई है नहीं, तो कभी भी अपने नाम पर रिप्लाई ना करें, उसका जवाब ना दे। और खिड़की दरवाजे खड़के हैं तो उन्हें खोल के ना देखें। कई बार ऐसा भी होता है आप खोल के देखते हैं तो आपको कोई भूत प्रेत आत्मा आपको खड़ी दिखते हैं और वो आपको उसी समय तत्काल दिख जाए, और दिखे तो दिखने के बाद आपका कोई ब्रेन हेमरेज हो जाए, हार्ट फेल हो जाए, हार्ट अटैक आ जाए, या आपको कोई गंभीर रोग हो जाए जिसका इलाज ना हो पाए। तो आज जो मैंने जानकारी दी कि खून के छींटे आना क्या है और इसका कारण क्या है और इसका बचाव क्या है, और मांस के टुकड़े या किसी प्रकार की आवाजें आना, इसका क्या कारण है और इसका बचाव क्या है, और एक सर्वोत्तम इसका उपाय है, आप अपने घर में नित्य प्रति 41 दिन तक सुंदरकांड का पाठ करें। आप देखेंगे अगर कोई खून का छिट्टा आता है, कोई भूत प्रेत आत्मा का प्रभाव है, कोई आवाजें आती है तो आनी बंद हो जाएंगी। और जब भी आप सुंदरकांड का पाठ करें तो सात्विक आहार विहार करें और ब्रह्मचारी रह के करें।
तो आज जो जानकारी, इस जानकारी का लाभ उठाएं, इस जानकारी का अधिक साझा करें। सही भक्तों को जय बालाजी महाराज।